रात में 1:45 के करीब का ये रूनू पता नहीं टाइम कहाँ है। होंगे। हैं? कौन से तीनों? अब भीग गए तो भीग जाएंगे। बना के लाना जरा वीडियो। रात 1:45 के करीब ये ओले पड़ रहे थे। वो तो अचानक से मेरी आँख खुली और मुझे एकदम से तेज़ आवाज़ लगी, तो हम दोनों ही उठ गए थे, ये रिकॉर्ड किए। बहुत ज़्यादा ओले पड़े, बहुत बड़े बड़े। तो वेलकम टू नेहाज़ पैराडाइज़। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं बारिश को और ओलों को एंजॉय ही कर रही हूँ। आपके यहाँ भी बारिश हुई है क्या? मुझे बताइएगा कमेंट करके। रात में बारिश हुई, ओले पड़े और ओलों ने मेरे पौधे जो है वो काफ़ी ख़राब कर दिए। ये देखो सब टूटे पड़े हैं, पत्ते टूटे पड़े हुए हैं। वो देखो पागल, ठंड में कहाँ गाड़ी के नीचे सो रहा है। इसने इसकी जगह ले ली है, अब यहाँ पे नहीं बैठेगा, वहाँ पे सो रहा है। बेवकूफ़ है बिल्कुल। ये टूट गया, अच्छी खासी इसमें कली आ रही थी, यहाँ से टूटा है इसकी वजह से। रात में बहुत ओले बड़े बड़े पड़े हैं। नुकसान कर दिया, ये सारे टूट रहे हैं, ये पूरा भी कर गया, खराब हो गया, ये सारे ब्रूनो वहाँ क्यों सो रहा है? तेरे लिए जगह नहीं बची क्या? ये देखो पूरा ये टूट गया, ये सारे टूटे पड़े। ये तो अच्छा था कि मैंने इस पे बोरी डाली हुई थी, वरना ये भी सब बेकार हो जाता। ये देखो पूरे में पत्ती पत्ती सब झड़ गई, जबकि यहाँ पे अथॉरिटी का झाड़ू लग चुका है। नहीं, अभी इधर नहीं लगा। अथॉरिटी वाले भी ऐसे ही हैं। ये देखो क्यों सो रहा है यहाँ पे से हैं? अब उधर बैठ के उधर नहीं बैठ रहा, उधर हाँ, कोने में। उधर तो बैठ ही नहीं रहा है बिल्कुल भी, वहाँ बैठा रहेगा। खैर अभी इतनी ठंड नहीं है, ये हटा दूंगी मैं यहाँ से, इसने कर दी गड़बड़ सब। ओले पड़े तो ये देखो सब जगह पत्ते टूटे पड़े हैं। ओले पड़े ना, सारे देखो पत्ते लाइन से, पौधे के पेड़ों के पत्ते, और वो ये देखो सब ढेर लगे हैं। अब हम लोग चल दिए हैं आज लंच करने के लिए। बहुत दिनों से जाने का मन कर रहा था, लेकिन टाइम नहीं मिल पाता था, तो आज इन्होंने कहा ठीक है आज हम लोग चलते हैं। तो कहाँ जा रहे हैं वो आपको आगे पता चल ही जाएगा, और कैसे क्या एंजॉय किया वो भी आप देखेंगे। मटका, मिट्टी के आइटम, यही है। नहीं, ये है सब।
जब हम यहाँ पर अंदर आए तो देखा कि क्रिसमस ट्री जो है वो बहुत अच्छे से डेकोरेट की गई है, और बाकी होटल भी क्रिसमस की ही वजह से और न्यू ईयर की वजह से इसमें डेकोरेशन बहुत अच्छी थी। मैंने थोड़े से वीडियो क्लिप यहाँ पे बनाने शुरू किए। यहाँ पर ये जो म्यूज़िक है, ये लड़का जो बजा रहा था और गा रहा था, बहुत ही अच्छा गा रहा था बिल्कुल। और मैंने देखा कि हम लोग करीबन 2-3 घंटे यहाँ पे रुके। लाइव बहुत अच्छा गा रहा था, और यहाँ पर लाइव ही किचन था, लंच का टाइम था तो लाइव किचन था। वेटर हमारे लिए हमारा ऑर्डर लेकर आता, तब तक हम लोगों ने थोड़ी वीडियो क्लिप्स बनाने स्टार्ट कर दी। चलने लगे हैं ये रास्ते, मंजिल से बेहतर लगने लगे ये रास्ते। बैठे बैठे ऐसे कैसे कोई रास्ता सा मिले, तू भी चले मैं भी चलूं तेरे पास में, तेरा मेरा न हो किसी से, हो जाए हम यूं लापता। स्टार्टर वगैरह लेने के बाद हमने और भी चीज़ें इसमें जो वहाँ पर थी उनको भी टेस्ट किया, और काफ़ी अच्छा हमें वहाँ का खाना और रेसिपीज़ लगी। साथ ही उनका जो प्रेजेंटेशन है वो भी बहुत पसंद आया, और कुल मिला के बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे हम लोग। और स्पेशल चीज़ तो मुझे हालांकि फूड तो था ही अच्छा, और स्पेशल चीज़ तो मुझे ये म्यूज़िक पसंद आ रहा था, जो कि एटमॉस्फेयर इसने बहुत अच्छा बनाया हुआ था। कोई रश नहीं था, बिल्कुल शांति थी। मतलब आप यहाँ पर आकर काफ़ी घंटे ऐसे निकाल सकते हैं। और हम लोगों ने भी जैसे नाश्ता भी किया, थोड़ा टाइम और भी हमने इधर उधर भी बिताया। 1-2 जगह और वेटर से हमारी बात हुई तो वेटर ने बताया यहाँ पर सेल भी लगी हुई है, और एक जगह मैंने 1-2 चीज़ें बहुत अच्छी सी दिखी थी जैसी मैंने एंट्री की थी, वो मैं आगे आपको जब वीडियो आगे बढ़ेगा वो उसमें आप देखिएगा। मैंने कुछ वीडियो क्लिप्स भी बनाई हैं वहाँ की। बहुत ही सुंदर सुंदर प्रोडक्ट रखे हुए थे, तो मैंने जाते ही देखा था, सोचा था बाद में जैसे बना लूँ, खाना वगैरह खा लेंगे ना हम लोग, उसके बाद फिर मैं उसकी क्लिप बनाऊँगी, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊँगी। नहीं चलता है। यहाँ पर ये जो बच्चा आपको आता है वो दिख रहा है, भैया इतना शैतान बच्चा था, इधर से उधर दौड़ रहा था। और फिर इसका क्या हुआ कि आगे जाकर थोड़ी देर बाद, मतलब काफ़ी देर से यहीं पे घूम रहा था, कभी दौड़ा कभी कुछ करा, फिर एकदम से हमारी टेबल पे आकर इसके सिर जो लगा, दौड़ रहा था बहुत तेज़, और इतनी तेज़ इसके सर में लगा, अच्छी खासी चोट लग गई। तो कुछ बच्चे इतने शैतान होते ना, जिनको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। वगैरह है ना। खाना हमने खा लिया था, अब हम यहाँ से चल दिए थे, मतलब अंदर हॉल से चल दिए थे बाहर बैठने के लिए। और ये देखिए रास्ते में मिट्टी से ये बनाने के लिए एक मशीन रखी हुई थी, जहाँ पर कुछ लोगों ने बना रखे थे ये बर्तन मिट्टी के। और वहाँ से आगे आए तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया था आपको, क्रिसमस का तो डेकोरेशन है ही अच्छा। ये जो शॉप है यहाँ पर मुझे इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें दिख रही थी, और हालांकि मुझे कुछ ख़रीदना नहीं था, मैंने बस इसका वीडियो बनाया क्योंकि इसमें मूर्ति वगैरह थी, बहुत ही यूनिक और बहुत अच्छी थी।
ये बाहर से ही रिकॉर्ड करते हुए हम चल दिए दूसरी तरफ। हॉल में सेल लगी हुई थी, वेटर ने बताया था, आप देखिएगा। हमने सोचा चलो देख कर आते हैं कैसा क्या है, और कुछ समझ में आता है तो देखेंगे, कुछ खरीद लेंगे या नहीं खरीदेंगे, जो भी करेंगे। तो हम लोग पहुँचे वहाँ पर। वहाँ पर हम थोड़ी देर रुके। आइटम तो अच्छे थे, मतलब सही थी क्वालिटी वगैरह, लेकिन हमने ज़्यादा कुछ समझ में भी नहीं आया और कुछ ख़रीदना भी नहीं था, तो हम लोग वहाँ से चले आए। हम बस ये देखने गए थे कैसी सेल लगी हुई है। तो कुल मिलाकर सही थी, ओवरऑल बढ़िया थे। उसमें जो कपड़े वगैरह थे, जैकेट वैकेट सब कुछ थी। तो थोड़ी देर हम लोग रुके, फिर हम लोग आ गए वहाँ से, और फिर आगे हम लोग भी थोड़ी देर और रुकेंगे यहाँ पर। तो यहाँ से जब मैं लौट के आई तो मुझे उसी शॉप पर, मैंने तो उस टाइम पे छोटी सी क्लिप ही ली थी, तो मैंने ये सोचा चलिए मैं इसको अंदर जाके, इसके कुछ एक आइटम मुझे अंदर से बड़े अच्छे लग रहे थे, तो मैं थोड़ा सा वीडियो यहाँ पर अंदर जाकर इनके सामान जो होंगे उनके मैं बनाऊँगी फिर से। अलग अलग तरह की मूर्तियाँ थी, साथ में ये कुछ आइटम और थे, मालाएं थी, और शायद ये स्टोन की थी। एक्चुअली क्या था कि यहाँ पर जब मैं अंदर गई तो एक जो भैया यहाँ पे बैठे थे, इतने आराम से बैठे बैठे सो रहे थे कि मैंने उनको उठाकर पूछना भी ज़रूरी नहीं समझा, और मैं ऐसे ही इनकी वीडियो क्लिप बना के ले आई। मतलब मैं कम से कम 5 मिनट तक अंदर बनाती रही वीडियो क्लिप, और उनको पता ही नहीं चला। तो मैंने भी उनकी जो नींद है वो ख़राब करनी सही नहीं समझी, बट बहुत अच्छे आइटम थे, बहुत अच्छे लगे मुझे ये। थोड़ी देर और बैठे हम यहाँ पर। बैठने में काफ़ी अच्छा लग रहा था, और ओपन में था ये। ओपन क्या, ऊपर से बंद था, लेकिन फिर भी यहाँ पर एटमॉस्फेयर इस तरीके का बनाया हुआ था कि ऊपर से कांच से जो होता ना पूरा उसको कवर कर रखा था, लेकिन बहुत एटमॉस्फेयर अच्छा कर रखा था। तो वहाँ पे बैठते हुए भी अच्छा लगा। थोड़ी देर हमने और बैठे वहाँ पे एंजॉय किया और बातें की। इसके बाद हमने कॉफ़ी ऑर्डर की थी, कॉफ़ी वगैरह पीकर फिर हमने सोचा अब हम चलेंगे। तो उससे पहले हम आराम से कॉफ़ी का वेट कर रहे थे, और आराम से यहाँ पे बड़ी तसल्ली से और बैठे रहे और बातें करते रहे। मेरा कॉफ़ी पीने का मन था, लेकिन ये बोले गोलगप्पे हमने नहीं चखे, तो गोलगप्पे खाकर देखें। तो मैंने कहा तुम्हारा खाने का मन है तो तुम खा लो, और मैं नहीं खाऊंगी। फिर इन्होंने ऑर्डर दिया तो वो लेकर आए गोलगप्पे, तो ये खा रहे थे। बाद में फिर मैंने भी चक्कर देखा एक, तो काफ़ी टेस्टी थे। मैं नहीं खाना चाह रही थी, बट अच्छे थे। सब कि तुमने गोलगप्पा खाया। कॉफी ले आओ उसे। कॉफ़ी पीने के बाद हम लोग फिर
चल दिए वापस घर की तरफ के लिए। मैं आ लिखूं, तू आ जाए, मैं मेरे शान है मैं आ रही हूँ। तो बस अब हम यहाँ से चल दिए हैं। और आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियोस आपको कैसे लगते हैं वो भी मुझे कमेंट ज़रूर किया करिए। आपको चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, नेगेटिव भी अगर कोई कमेंट होता है तो वो भी कहीं ना कहीं हमें कुछ ना कुछ सिखाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। बाय बाय। अले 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 देखो तुम हाँ, तुम्हारे लिए तो बिस्तर बिछाए मैंने, तुम सोए रहे वहाँ पे। हाँ।